न्यू ब्रेजा लॉन्च हो गई है, लेकिन इसमें सबसे बड़ा अपग्रेड इसका डिजाइन नहीं है। सबसे बड़ा अपडेट है नया 1 लीटर टर्बो बूस्टर जेट इंजन, साथ में 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स। इसके अलावा मिलता है 10.1 इंच टच स्क्रीन, वेंटिलेटेड फ्रंट सीट, 64 कलर्ड एम्बियंट लाइट, वायरलेस चार्जर, 360 डिग्री कैमरा, बहुत कुछ। एक्सटीरियर में नई ग्रिल, रीडिजाइंड बम्पर्स और ड्यूअल टोन एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। क्या ये नई ब्रेजा नेक्सॉन और सोनेट को टक्कर दे पाएगी? कमेंट करके बताओ, और ऐसे ही ऑटो अपडेट्स के लिए फॉलो जरूर कर लेना।